हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू शिल्पास किचन। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी, झटपट और आसानी से बनने वाला ब्रेकफास्ट रेसिपी। ये है नाश्ते की रेसिपी। सुबह भी आप जो है अगर टी टाइम है या स्नैक की तरह भी आप इसे जो है खा सकते हैं। कम तेल में बनता है, झटपट बनता है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और वीडियो के अंत में लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे बाउल में मैंने ऐड किया है सबसे पहले एक मीडियम जो है आलू मैंने बॉईल करके इसे मैश कर लिया है। अगला इंग्रेडिएंट है 2 चम्मच पोहा। मैंने इसे भिगो कर रख लिया है पहले ही। तो अब हम डालेंगे 1 चम्मच चाट मसाला, ये है मैजिक इंग्रेडिएंट। अगला है यहाँ पे मैंने लिया 1 चम्मच धनिया पाउडर। अगला इंग्रेडिएंट हम ऐड करने वाले हैं 1 छोटा चम्मच गरम मसाला। यहाँ पे मैंने 5 से 6 कड़ी पत्ते काट के डाल लिए हैं। 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई। अगला इंग्रेडिएंट है नमक। नमक हम लेंगे स्वाद अनुसार। यहाँ पे मैंने जो है मैं आधा चम्मच डालने वाली हूँ, आप चाहे तो पूरा 1 चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। तो नमक स्वाद अनुसार। 1 छोटा बाउल जो है धनिया बारीक कटा हुआ, हरा धनिया। 1 छोटे चम्मच हल्दी हम कलर के लिए ऐड करने वाले हैं। तो चलिए अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आलू और जो है हमारा पोहा जो है भिगोया हुआ, उसको अच्छे से मैश करके एक जो है हमें डो तैयार करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो है बिल्कुल एक बॉल की तरह तैयार हो गया है। तो अब हम इसको हाथों में तेल लगा के इसके छोटे छोटे जो है लोइयाँ बना लेंगे। आप लोइयाँ जो है थोड़े मीडियम साइज़ के ही रखिएगा, ज़्यादा छोटी मत बनाइएगा। तो देखिए जिस तरह वीडियो में दिखाया है आपको उसी तरह से जो तैयार करनी है सारे, तो देख सकते हैं। आपको इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे ये रहेगी कि अगर आपको लग रहा है कि बैटर पतला हो गया है तो इसमें आप जो है पोहा जो भिगोया हुआ है वो ऐड कर सकते हैं। तो ये था टिप ऑफ द डे। तो देखिए सारी जो लोइयाँ बना के तैयार हो गई है। ये बॉल साइज शेप है। आप चाहे तो कटलेट या फिर आप जो पसंद करते हो उस शेप में आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपम पैन को जो है पहले से ही प्री हीट कर लिया है। अब मैं उनमें जो है करीबन आधा चम्मच में तेल डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं तेल जो है हम ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो बिल्कुल जो है इस तरह से तेल डाल लेना है सभी, और हल्के जो है ब्रश से इसे स्प्रेड कर लीजिए ताकि हमारे जो बनाए हैं बॉल्स हैं वो चिपके ना। तो देखिए अब इस तरह से स्प्रेड करके एक एक हल्के हाथों से डिप कर देना है। और ध्यान रखिएगा, आप ज़रूर सावधानी से ये कीजिएगा, और आँच जो है मीडियम ही रखना। तो अब बीच में मैंने 1 मिनट के लिए मैंने इसे जो है फ्राई किया है। अब मैं इसे सारे जो हमारे जो सूजी बॉल्स हैं उनको मैं टर्न कर रही हूँ बिल्कुल इस तरह से। तो करीबन मुझे इसे कुक करने में टोटल कुकिंग टाइम हमें लगने वाला है 2 से 2.5 मिनट मीडियम आंच पर। तो ये ध्यान रखने वाली बात है, आप फुल ना करिएगा और पैन ज़रूर प्री हीट कर लीजिएगा। तो देखिए तैयार है हमारा नाश्ता, सुबह का ब्रेकफास्ट। तो अब हम जो है इसे केचप, चाहे आप चटनी तो या तो फिर आप ऐसे ही जो है गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं, चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए तैयार है हमारा आज का ब्रेकफास्ट रेसिपी, झटपट बनने वाला आलू और पोहे का जो है ब्रेकफास्ट है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने एक्सपीरियंसेस ज़रूर शेयर कीजिएगा। क्वेरीज़ है या कमेंट्स है कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछना ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स होप आपको पसंद आए आज की रेसिपी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी क्विक, ईजी, हेल्दी, टेस्टी, यूनिक और झटपट बनने वाली ब्रेकफास्ट और दूसरी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।